धनी मंदिर। तिरुपति बालाजी मंदिर भारत का सबसे धनी मंदिर है, जहां हर साल करोड़ों की नकद, सोना और बालों की चढ़ावा आता है। जैक, भगवान की मूर्ति के बाल असली हैं। कहा जाता है कि बालाजी की मूर्ति पर लगे बाल असली हैं, जो कभी उलझते नहीं और हमेशा मुलायम रहते हैं। पीठ पर पानी की आवाज आती है। जब आप भगवान की मूर्ति पीछे खड़े होते हैं, तो आपको समुद्र की लहरों जैसी आवाज सुनाई देती है, जबकि वहां कोई पानी नहीं होता। दीपक कभी नहीं बुझता। मंदिर में जलता दीपक लगातार वर्षों से जल रहा है और कभी बुझा नहीं है। आय मूर्ति पर चढ़ाया जाता है, चंदन वापस आ जाता है। जो चंदन भगवान की मूर्ति पर चढ़ाया जाता है, वह कुछ समय बाद फिर से मूर्ति पर दिखाई देता है। 6 प्रतिदिन बालाजी को विशेष स्नान किया जाता है और उन्हें असली रेशमी वस्त्र और आभूषण पहनाए जाते हैं।